ਹੈਗਾ ਕਿ ਆਪਾਂ अच्छा अच्छा मिर्ची दे दूँगी मैंने बिल्कुल मीडियम। ठीक ठाक जी ठीक ठाक जिन्होंने सोच ही रखा है कि हमने जाना है, मतलब वो रिस्क लेने को तैयार हैं वो लोग ना। आर्मी वाला को तो चलो जरूरी है। ਜਿਹੜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਹੈਗਾ ਕਿ ਆਪ ओल्ड मनाली चलते ये मिर्च कड़वी तो नहीं है नहीं मोटी वाली डाली उन्होंने।